ये है इन्फिनीनेब का नेबुलाइजर। तो अभी हम करेंगे इसकी अनबॉक्सिंग। तो ये रहा हमारा इन्फिनीनेब का नेबुलाइजर। ये ऐसा आता है। अब इसको आपको खोलना पड़ेगा। इसके अंदर आपका 2 मास्क है, पाइप है और भी बहुत सारे एसेसरीज हैं। ये इसका वायर है यहाँ से। अभी इसको यूज़ कैसे करना है वो आप लोग समझिए, क्योंकि यूट्यूब में कोई भी वीडियोस है नहीं अवेलेबल, तो ये आपके लिए बहुत ही यूज़फुल होगा। ये वायर है, इसके साथ साथ इसका मैनुअल भी आता है। तो इसमें सारे इंस्ट्रक्शंस लिखे हैं, बट इवन दो अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो आप ये वीडियो रेफर कर सकते हैं। ये पाइप को आपको इसमें कनेक्ट करना है और फिर कनेक्ट करने के बाद आपको ये वाले पाइप को इसमें लगाना है। ये नेबुलाइजर जो है जिसके अंदर मेडिसिन जाएगा, ठीक है। इसको ऐसे फिक्स कर लेना है। ये ऐसा रहेगा, इसके अंदर जाएगी मेडिसिन। ये हमने सिप्ला का मेडिसिन लिया है। अब मेडिसिन लेने के बाद इसमें डालना है आपको। ये पूरा इसमें फिल कर देना है, फिर उसकी कैप लगा देना है इससे। कैप लगाने के बाद ये जो दिया एक टनल टाइप का वो लगाना है और फिर इसमें आपको फिट कर देना है मास्क। ये हो गया रेडी। इसके अंदर आ गई मेडिसिन, आप देख सकते हैं। ये हमने चालू कर दिया। अब ये देखिए इसमें से स्टीम आ रहा है।